सब्सक्राइब करें चैनल को और साथ में बेल आइकोन को भी लेटेस अपडेट्स पाने के लिए दोस्तों आज किस वीडियो में हम लोग देखने हैं आप किसी भी कंपनी का मोबाइल में से कॉंटेक्स अपने स्मार्टफोन में ले सकते हैं फिर चाहे वो फीचर फोन हो, बेसिक फोन हो, कोई भी स्मार्टफोन हो, ब्लैक बेरी हो, आइफोन हो, या फिर कोई भी सैमसंग, या फिर एलजी, लावा, कोई भी कंपनी का फोन हो, आप उसमें से सारे कॉंटेक्स अपने स्मार्टफोन में ले सकते हैं, वो भी आसानी से क्लिक में ले सकते हैं फिर चाहिए वो सिम के कॉंटेक्स भी हो या फिर अपने फॉन के कॉंटेक्ट हो तो दोस्तों हम लोग यहां पर समय नहीं को आते वीडियो स्टार्ट करना चाहेंगे मैं हूँ जय दिन पते और आप देख रहे हैं ओलाइन ट्रिक्स और ओफर्स तो द यहां पर ऑप्दिश्र के नहीं वहां करने हुड आपको मेरी लीडिकेशन प्लेसर ब करके रखेंक आपको वह वह सबसे अंदर वीडिवास नहीं करनां और सामने जो भी डिवाइस हुँए आपके पस उसका ब्लूतोस और करना है तो मैं यहां पर दुसरा फॉन बेजी कोने मेरे पस उसका Bluetooth ऐंच कर लिता हूँ कोbased Canon । ८िव यहाइं पर स्कैन करोंगा चुथ देख सकते हैं मेरे दुसरा फॉन है उसका Bluetooth किWasu कैमर मेंया पर सींपल मैं यहां पर open कर रहा हूं दूस्तों मुझे यहां पर continue पर क्लिक करना है और यहां पर scan for device करना है तो already मैं नहीं यहां पर प्रियांक का पटल करके आप device scan करके रखा है जो मेरा feature phone है तो उसके उपर मैं single select करूंगा और यहां पर allow करूंगा दूसरे phone के अंदर q सब्रatal दूसरे प्लत कर यहां फर्टन पर क्लिक करूंगा तो उसके सारे contact मुझे यहां पर show होंगे और है किया है दोस्तों लेख सकते हैं यहां पर phone के context आ चुके और sign के context आ चुके मूझे यहां पर fun के सारे कॉंटेक्स तो यहां पर simple click करना है सिमपे click करना है और continue पर click करना है मैं यहां पर continue जैसे करूंगा तो सारे कॉंटेक्ट मेरे device में आ जाएगे किसी भी company का font हो आसाणी से आप उसके सारे context अपने font के अंदर copy कर सकतें सिर्फ condition इतनी है उसके अंदर दूतुत होना चाहिए फिर चाहे वो आइफ़न हो तो भी कॉंटेक्स सारे ले लेगा दूस्तों बड़ा ही यूसफुल वीडियो है बड़ी काम के अपलिकेशन है आपको कभी भी काम आ सकती है तो दूस्तों आपको यह वीडियो पसान आये हो तो प्लीस वीडियो को लाइक कर सकना ना पूले जैहिन वन्ने मात्रम